हेलो एवरीवन, आज एक नया वीडियो लेकर आ गया हूँ आप लोगों के साथ। ये हमारा हाइड्रोलिक पंप है। इसका कपलिंग कैसे अलग करते हैं। फर्स्ट ये 3 बोल्ट मिलेगा तीनों साइड में 120 डिग्री एंगल पे, 1 2 1 3। ये तीनों खोलने के बाद ये पंप का ये माउंटिंग बोल्ट है एक, और एक वो साइड में है 2। वो खोलने के बाद डायरेक्ट पंप इधर से यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर या कुछ भी लगा के बाहर कर सकते हैं डायरेक्ट। ये देख सकते हैं इधर कैसा है। किसी किसी पंप में ये कपलिंग के ऊपर एक पिन लगा रहता है, ये इसमें नहीं है, इसके लिए इजीली निकल गया, नहीं तो इजीली निकलता नहीं था। ये देख सकते हैं तो हमारा यूकन का पंप है। पंप ऑन। पंप को डिसमेंटल करने का मेन रीज़न है कि पंप ऑन से एबनॉर्मल साउंड ज़्यादा आ रहा था। इसके लिए डिसमेंटल करके चेक कर रहे हैं कि मोटर का बेरिंग गया है या पंप का बेरिंग गया है। तो अभी कंफर्म हो गया कि हमारा हाइड्रोलिक पंप में प्रॉब्लम है। देख सकते हैं इसका नॉइज़ बिल्कुल नहीं है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।